हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग दोस्तों ठीक होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा कि आप किस तरह से अगर जो है अपने पीसी वगैरह में या लैपटॉप में अगर आप IDM इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर इंस्टॉल करते हैं तो आप जो है जैसे ही क्रोम में एक्सटेंशन में जो है इसको डालते हैं तो दोस्तों यहाँ पर ये आपके सामने ऑप्शन आ जाता है। इस तरह से आता है इंटरनेट जो है ये दिस एक्सटेंशन में हैव बीन करप्टेड। दोस्तों, इसको किस तरह से आपने जो है ठीक करना है तो दोस्तों इस वीडियो को आपने लास्ट तक देखना है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ से हमारा माई ब्लॉग ये ब्लॉग है हमारा विजिट करके आपको यहाँ पर भी बहुत सारे अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर जो है फ्री में हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को टॉपिक को शुरू करते हैं। मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, आपने उस वीडियो को मुकम्मल देखना है किस तरह से जो है इसको ठीक करना है। तो दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।